नंबर 1, अगर आपको बार बार खांसी जुकाम होता है तो ये विटामिन सी की कमी है। रोज नींबू पानी और संतरा लें। नंबर 2, अगर आपकी हड्डियां कमजोर पड़ रही हैं तो ये विटामिन डी और कैल्शियम की कमी है। रोज धूप, दूध और दही लें। नंबर 3, अगर आपको नींद में बार बार रुकावट होती है तो ये मैग्नीशियम की कमी है। रात में केला या काजू लें। नंबर 4, अगर आपकी स्किन बहुत ऑयली हो रही है तो ये विटामिन B6 की कमी है। रोज केला और अखरोट खाएं। नंबर 5, अगर आपकी मांसपेशियां ढीली लगती हैं तो ये प्रोटीन की कमी है। रोज अंडा और पनीर